स्पीड भी काफ़ी अच्छी है। कान भी बहुत तेज़ी के साथ लेती है, ज़बरदस्त है। वीडियो पसंद आए तो जल्दी से दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में नए खिलौने के साथ। तब तक के लिए दोस्तों इस खिलौने को एंजॉय कीजिए, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाजमी और लाइक और शेयर कर दें। शुक्रिया।